तो हाय फ्रेंड्स, मैं सूर्या भाई और यह वीडियो आप सूर्या शोर चैनल पर देख रहे हैं। इस वीडियो हम लोग जानने वाले हैं यदि आपके फ़ोन में कॉल आने पर बिल्कुल आवाज़ नहीं आता होगा तो उसे कैसे ठीक करेंगे, इसके बारे में इस वीडियो में हम इसको प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक बने रहिएगा। चलते हैं हमारे स्क्रीन पे और चल कर दिखाते हैं आपको कि इस तस्वीर ठीक करना है। यदि आपके फ़ोन में बिल्कुल सा आवाज़ नहीं आता होगा तो इसके ठीक करेंगे। सबसे पहले हमको यहाँ पर सेटिंग को ओपन कर लेना होगा। यहाँ पर आपको सेटिंग दिख रहा होगा, सेटिंग ओपन कर लेंगे हम। सेटिंग ओपन कर लेने के बाद आपको चले आना है। देखिए सेटिंग ओपन कर लें हम। ओपन कर लेने के बाद आपको चले आना है साउंड एंड वाइब्रेशन में। ठीक है, यहाँ पे आपको नज़र आ जाएगा साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन। ठीक है, आपको यहाँ पे नज़र आ जाएगा साउंड वाइब्रेशन, आपको यहाँ पे नज़र आ रहा होगा। इस पर क्लिक कर देना है आपको। ठीक है, इस पर क्लिक कर देने के बाद आपको चले आना है। देखिए यहाँ पे आपको दिख जाएगा रिंग टोन का ऑप्शन। यहाँ पे यदि आपको कम होगा ये वाला ऑप्शन, यदि आपको कम होगा तो इसको फुल कर लेना है। आपको जितने अनुसार आपको रखना चाहते हैं आवाज़ को वहाँ पर आपको सेट कर लेना है। ठीक है, ये हो जाने के बाद आपको फिर से नीचे आना होगा। यदि इससे भी आपको ठीक नहीं होता होगा तो आपको फिर से नीचे चले आना। ठीक है, नीचे आने के बाद देखिए आपको यहाँ पे एक नज़र आ जाएगा ये वाला साइलेंट मोड। ठीक है, लिखा होगा साइलेंट मोड। ठीक है, यदि आप में ये ऑन होगा तो ये बिल्कुल से आपको आवाज़ नहीं आएगा। ठीक है, इसको आपको ऑफ कर लेना होगा। देखिए मैं ऑफ है ना, इसको ऑफ कर ले रहा हूँ। ठीक है, ऑफ कर लेने के बाद देखिए इससे भी ठीक नहीं होता होगा ना तो आपको एक और समस्या होगा। यहाँ पर लिखा होगा डू नॉट डिस्टर्ब। ठीक है, यहाँ पर आपको नज़र आ जाएगा डू नॉट डिस्टर्ब का ऑप्शन। इसको आपको ओपन करना है। ठीक है, ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद देखिए यदि इसमें आपको यहाँ पे ऑन होगा इस तरह से तो आपको भी ये समस्या हो सकता है कि बिल्कुल सा आवाज़ नहीं आता होगा, नहीं आएगा। ठीक है, और इसमें यदि वाइब्रेशन वाला ऑप्शन ऑन होगा तो केवल वाइब्रेट होगा मोबाइल, लेकिन आवाज़ है जो आवाज़ आपका बिल्कुल सुनाई नहीं देगा। तो इसको हमें ऑफ़ कर लेना है। ऑफ़ कर लेंगे। यदि इससे भी आपको प्रॉब्लम ठीक नहीं होता होगा तो एक और ऑप्शन है, आपको चल कर दिखा रहे हैं करके, वो कैसे ठीक करेंगे। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे लिखा वाइब्रेशन इन साइलेंट। देखिए यहाँ पे आपको लिखा वाइब्रेशन इन साइलेंट मोड लिखा हुआ। देखिए जो मैं ऑन कर रहा हूँ ना, इसको यदि इसमें आप में ये फ़ोन ऑप्शन ऑन होगा, इसको आपको ऑफ़ कर लेना होगा। ठीक है, इसको ऑफ़ कर लीजिएगा। यदि इससे भी ठीक नहीं होता होगा तो आपको एक और ऑप्शन है। ठीक है, वहाँ से आपको ठीक करना होगा। ठीक है, चलते हैं बैक आ जाएंगे। यहाँ से हम बैक आ जाने के बाद आपको नीचे आना है। ठीक है, नीचे आ जाइएगा। नीचे आ जाने के बाद आपको यहाँ पर नज़र आ जाएगा एडिशनल सेटिंग का ऑप्शन। यहाँ पर दिख रहा होगा एडिशनल सेटिंग। ठीक है, किसी में लिखा होता है एडवांस सेटिंग लिखा होता है। तो आपके अनुसार हर एक मोबाइल में अलग अलग फंक्शन होता है, अलग अलग लिखा होता है, लेकिन फंक्शन सेम ही है, अलग लिखा होगा अलग अलग। ठीक है, तो आपको इसको ओपन कर लेना होगा। इसको ओपन कर लेने के बाद आपको नीचे आना है। ठीक है, नीचे आ जाइएगा। नीचे आ जाने के बाद आपको यहाँ पे चुना है एक्सेसिबिलिटी। ठीक है, देखिए आपको यहाँ पे नज़र आ जाएगा एक्सेसिबिलिटी का ऑप्शन। इसको ऑन करना होगा आपको। इसको ऑन कर लेने के बाद आपको फिर से यहाँ पे क्लिक करना होगा हेयरिंग पे। यहाँ पे वर्जन लिखा है, वर्जन पे आगे बढ़ेंगे, हेयरिंग लिखेगा ऑप्शन, हेयरिंग हो। ठीक है, इसको यदि इसमें आपको ऑफ होगा तो इसको बैलेंस कर लीजिएगा। ठीक है, यहाँ पे मोनो होगा तो इसको मोनो को बंद कर दीजिएगा, और इसमें आपको स्टीरियो साउंड देता है, स्टीरियो साउंड को ऑन कर लीजिएगा। ठीक है, यदि इससे भी आपको तो मैं ऐसा करता हूँ कि वीडियो अच्छी तरह आपको समझ में आ गया होगा। यदि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। यदि चैनल पर नए आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो तब तक के लिए जय हिंद। आपसे एक और बता देना चाहता हूँ कि मेरा एक और भी चैनल है टीच सूर्या भाई के नाम से, उसमें मैं शॉर्ट वीडियो बनाता हूँ। जो सेटिंग आप देख रहे हैं इस सेटिंग को मुझे समझाने में 4 मिनट लगा है ना, 4 से 5 मिनट लगा है। उस चैनल में मैं इसी भी सेम वीडियो को, सेम प्रोसेस को मैं 10 से 15 सेकंड का, अधिक से अधिक 20 सेकंड के अंदर इसको सॉल्व कर देता हूँ। यदि आप कम समय में बेहतर जानकारी लेना चाहते हैं तो आपके लिए चैनल बहुत महत्वपूर्ण होने वाला है। आप जाकर उसको, इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन में उसको इस चैनल का लिंक मैं दे दिया हूँ, आप जाकर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों, वीडियो को लास्ट तक बनाने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तो उसके लिए जय हिंद।